गाइस, गाड़ी के इंजन की हालत आप स्पार्क प्लग को देख के समझ सकते हो। आज अपने पास जो स्पार्क प्लग है उसकी टिप पे कुछ रेडिश हो रखी है। ये ब्लैक भी नहीं है, लेकिन इसके ऊपर कुछ रेडिश रेडिश सा दिख रहा है। गाइस, इसका मतलब ये है कि गाड़ी के इंजन में कंबशन बहुत ही अच्छी तरीके से हो रहा है। अगर यही टिप ब्लैक कलर की हो रखी होती तो इसका मतलब गाड़ी में फ्यूल ज़्यादा है, एयर की क्वांटिटी कम है और कंबशन प्रॉपर नहीं हो रहा है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना। थैंक यू।